गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हाउ आर यू ऑल? आई होप ऑल ऑफ यू आर फाइन. एंड टुडे वी आर गोइंग टू लर्न, लेट्स ट्राई 5 ऑफ योर चैप्टर 4. आई होप यू हैव अंडरस्टूड व्हाट आई हैव एक्सप्लेन्ड यू यस्टरडे. इन प्रीवियस वीडियो आई हैव एक्सप्लेन्ड यू अबाउट द कॉम्पाउंड वर्ड्स. दैट कॉम्पाउंड वर्ड इज अ वर्ड विच आर फ्रॉम विच टू व्हेन टू वर्ड्स आर जॉइंड टुगेदर. Means when two words are joined together, we can form a new word that is called a compound word. Means दो अन्य शब्दों को जोड़ देने से जो नया शब्द बनता है उसे हम क्या कहते हैं? Compound word. So now we are going to learn about the let's try 5. Okay? So let's see the let's try 5 now students here. Let's try 5 what they have given is read the words in red. Choose a word in blue. To make a compound word means read the words in red. हमें यहाँ पे red color में आप देख सकते हो कि red color में कुछ शब्द हैं. You have to read these words and then you have to choose a word in blue. Blue color के तीन columns हैं. शब्द तीन तरीके के हैं जो blue color में हैं. Okay? जिनसे red color का word, एक compound word बनाने के लिए हमें क्या करना है? एक red color का word लेना है और फिर उसे compound word से means दिए हुए blue color के word से हमें क्या करना है? जोड़ के लिखना है. अगर वो वर्ड जुड़ सकता है तो ही हमें लिखना है, अगर वो नहीं जुड़ सकता तो देन लीव इट. ओके, वो कॉलम खाली रहेगी, इट विल बी ब्लैंक. सो द फर्स्ट वन ऑलरेडी दे हैव डन फॉर अस. फर्स्ट इज एवरी थिंग वेयर वन. ओके, सो फर्स्ट वर्ड विल बी एवरी थिंग. सो एवरी थिंग वी हैव टू राइट हियर. एवरीवेयर. Everyone. So I have written here everyone already. It has been written there. It has been done for us. Now first, next see question B. Fourth, the blue words are well, night and rest. Okay, well, night and rest. Now what we will do here? We will write here fortnight. अभी हम यहाँ पे लिखेंगे fortnight. So fort, well, no, we can't write here. So we'll leave the blank. Next, fortnight. Yes, we can write here fortnight. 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 Fort rest. No. So only fortnight. It is a compound word. अर्थपूर्ण वाक्य होना चाहिए, है ना? जो चाहे वो हम जोड़ के नहीं लिख सकते. There should be a meaning for that word. Next is coast. Coast line. Coast guard. Or coast point. So yes, coastline. We can write the coastline here. So we'll write here coastline, coastline. Coastline. Next is coast guard. Yes, we can write coast guard, coastguard. Coast guard. Okay, and the next is coast point. No, we can't write. So we'll leave the blank here. Okay, in the same way, next is end. End all, end game or endless. So what we will write here? End all, no, we can't write. We will leave the blank. Next is end game. Yes, we can write. So end game. Endless, yes, we can write endless. ENDLESS. Okay, in these way. Next is main. Main ball. Main land. And main room. Yes, main hall. We can write? No, we can't write. So we will put here blank. Next is mainland. Yes, we can write here mainland. So we'll write here mainland. So MA. Hey students, next our word was mainland. LAND, mainland. Main room. No, we can't write main room. So we will put here blank. Next word is ladybug. Lady bug. Lady finger. Or lady purse. Yes, we can write ladybug, lady finger, lady finger, and then lady purse. No, you leave like this. Next we can write thumb tack, thumb print or thumb nail. So thumb tack we can't write, so we'll write here thumb print. Thumb print and thumb nail. Thumb nail. Okay. Next word is foot. Foot print. Foot step or foot note. Yes, foot print.
footprint, footstep और footnote, footnote, ओके इन दिस वे. नेक्स्ट आई कलर, आई ब्रो और आई लिड. यस आई कलर वी कांट राइट, आई ब्रो वी कैन राइट, वी कैन ऐड बोथ द वर्ड्स आई ब्रो एंड आई लिड, सॉरी आई लिड. बेड रूम, बेड टाइम, बेड पिलो, सो बेडरूम एंड बेड टाइम वी कैन राइट बेडरूम, वी कैन जॉइन दीज वर्ड्स बेड टाइम, बट वी कांट एड दिस बेड एंड पिलो बिकॉज दे आर मीन्स इट इज नॉट गिविंग एनी मीनिंग हियर, देर इज नो मीनिंगफुल, सो वी विल लीव द ब्लैंक. नेक्स्ट इज हैंड बैग, हैंड शेक और हैंड ग्लव, सो हैंड बैग, हैंड बैग, हैंड शेक, ब्लैंक. ईयर एक, ईयर रिंग, ईयर ड्रम, यस वी कैन राइट ईयर एक मीन्स कान में दर्द, ईयर रिंग मीन्स कान की बाली एंड ईयर ड्रम. ओके इन दिस वे व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू जॉइन द वर्ड्स विद अनदर वर्ड दैट विच मेक्स अ कॉम्पाउंड वर्ड. आई होप स्टूडेंट्स यू हैव अंडरस्टूड दिस. स्टूडेंट्स नाउ वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट द टॉपिक सेंटेंस बिकॉज सम मीन्स दे हैव इन द टेक्स्ट बुक देर इज अ means there is a topic regarded the sentence like assertive sentence. So I am going to explain you the whole part of a sentence. So keep concentration here, listen to me properly, okay? Sentence, sentence means vakya, a group of words which makes complete sense is called a sentence. Means group of words, means shabdo ka jo samuh hota hai, jisse ek arthpurn sense banta hai, ek matlab hota hai us vakya mein, arthpurn hota hai wo vakya, usse hum kya arthpurn hote hain wo shabd, un shabdo ko jab hum jodte hain to arthpurn hona chahiye wo, usse hum kehte hain sentence, okay? We call it as a sentence. A group of words which makes complete sense is called a sentence. ओके नेक्स्ट इज एग्जाम्पल आई एम शोइंग यू योर. इंडिया इज अ बिग कंट्री, इंडिया भारत देश जो है वो बहुत बड़ा देश है, इट्स करेक्ट. ए कंट्री इंडिया इज बिग, द सेम वर्ड्स हैव बीन रिटन हियर बट दे आर नॉट रिटन इन ए मीनिंगफुल वे, सो इट्स इनकरेक्ट. सो वॉट एवर इफ द इफ यू आर राइटिंग एनी सेंटेंस इट शुड बी इन अ मीनिंगफुल वे, इट शुड गिव अस अ मीनिंग, प्रॉपर मीनिंग. ओके सो अ सेंटेंस ऑलवेज स्टार्ट्स विद अ कैपिटल लेटर. एक वाक्य हमेशा जब भी उसको शुरू किया जाता है, वेन एवर वी स्टार्ट अ सेंटेंस इट शुड बी द फर्स्ट लेटर ऑफ दैट सेंटेंस शुड बी रिटन इन अ कैपिटल, मीन्स बड़े शब्दों बड़ा पहला अक्षर उस वाक्य का कैपिटल में होना चाहिए. ओके नेक्स्ट इज अ सिंपल सेंटेंस एंड्स विद अ फुल स्टॉप. एक साधारण सा वाक्य हमेशा जब वो कंप्लीट होता है, पूरा हो जाता है, तो हम उसमें फुल स्टॉप का यूज़ करते हैं, ये हमें अच्छे से पता है. एंड इट्स वेरी नेसेसरी व्हेन एवर यू आर राइटिंग एनीथिंग, इफ यू आर राइटिंग अ सेंटेंस ऑल्सो द फर्स्ट लेटर शुड बी कैपिटल एंड एट द एंड ऑफ द सेंटेंस वी पुट अ फुल स्टॉप और एक्सक्लेमेशन मार्क. इफ देर इज एनीथिंग मीन्स अचानक से बोले गए शब्द होते हैं कुछ ऐसे, तो उनके सामने हमें एक्सक्लेमेशन मार्क का यूज़ करना होता है. दिस इज द एक्सक्लेमेशन मार्क और अ क्वेश्चन मार्क. इफ इट इज हैज अ क्वेश्चन देन वी हैव टू पुट the question mark in front of that sentence. Okay, the next is a sentence can be very short as the following. ओके द सेंटेंसेस में भी वाक्य जो होता है वो छोटा भी हो सकता है तो बड़ा भी हो सकता है, जरूरी नहीं है हमेशा वाक्य एक बड़ा वाक्य हो, नहीं. सो सी ये एग्जाम्पल्स आर देयर, कम इन, आई हैव पुट योर एक्सक्लेमेशन मार्क, वेट फॉर मी, फर्स्ट लेटर इज कैपिटल एंड एट द लास्ट आई हैव पुट द फुल स्टॉप. Then at the third is open your book. First letter is capital and at the last I have put it the full stop. In this way we have to make a sentence. And some important points I have already said you. Okay. Students, now we are going to learn about the types of sentences. Okay. There are four types of sentences. How many types of sentences? Four types of sentences are there. Okay. The first is assertive sentences. Second is interrogative sentences, third is imperative sentences and fourth is exclamatory sentences. Okay, वाक्य जो होते हैं वो बेटा चार प्रकार के होते हैं, assertive, interrogative, imperative and exclamatory. Okay.
Now let's learn about the types of sentences. The first is assertive sentence. So assertive sentence, a sentence which states something is called a statement or an assertive sentence. इट कैन बी पॉजिटिव और नेगेटिव, यानी एक ऐसा वाक्य असर्टिव वो होता है जो कुछ ना कुछ बताने की कोशिश स्टेट करता है, यानी हमें कुछ बताने की कोशिश करता है, तो उसे हम कहते हैं या तो स्टेटमेंट और एन असर्टिव सेंटेंस. ये सकारात्मक भी हो सकते हैं और नकारात्मक भी हो सकते हैं, मीन्स इट कैन बी पॉजिटिव और नेगेटिव ऑल्सो. फॉर एग्जाम्पल वी कैन सी हियर माई मदर इज़ अ टीचर. ओके, माई मदर इज़ अ टीचर, दिस इज़ अ पॉजिटिव बिकॉज एंड देयर मेरी माँ जो है, मेरी मम्मा जो है वो क्या है, टीचर है, अध्यापक है. इन सेकेंड सेंटेंस आई हैव रिटन हियर, यू कैन सी द पॉजिटिव. नेक्स्ट, इन सेकेंड सेंटेंस दिस कॉफ़ी इज़ नॉट हॉट, कॉफ़ी जो है वो गर्म नहीं है. यहाँ पे नॉट का यूज़ किया गया, तो जो नॉट, नो, ये जो शब्द होते हैं ये नेगेटिव होते हैं, यानी नकारात्मक होते हैं. सो आई हैव रिटन हियर नेगेटिव. सो असर्टिव सेंटेंस मे बी इन अ पॉजिटिव और इट मे बी इन अ नेगेटिव फॉर्म. ओके, सेकेंड इज इंटरोगेटिव सेंटेंसेस. इंटरोगेटिव सेंटेंस दैट आस्क्स अ क्वेश्चन. इंटरोगेटिव का मतलब होता है प्रश्नवाचक वाक्य, यानी वह वाक्य जिसमें प्रश्न पूछे जाते हैं. सो इट इज़ एन इंटरोगेटिव सेंटेंस. इट एंड्स विथ अ क्वेश्चन मार्क. ये जब भी कंप्लीट होता है ये क्वेश्चन मार्क के साथ ही कंप्लीट होता है. जैसे कोई क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो क्वेश्चन पूछने के बाद हमें वहाँ पे क्वेश्चन मार्क का चिन्ह लगाना जरूरी होता है. ओके, फॉर एग्जाम्पल हाउ मेनी फ्रेंड्स डू यू हैव, आपके कितने मित्र हैं. हाउ मेनी फ्रेंड्स डू यू हैव, सो आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ द क्वेश्चन वी हैव टू पुट द क्वेश्चन मार्क इन दिस वे. सेकेंड इज वॉट इज योर नेम, आपका क्या नाम है. सो एट द एंड ऑफ द क्वेश्चन आई हैव पुटेड योर क्वेश्चन मार्क. ओके, नेक्स्ट थर्ड इज इंपरेटिव सेंटेंसेस. इंपरेटिव सेंटेंस में आदेशात्मक वाक्य, मीन्स इट एक्सप्रेसेस ए कमांड, मीन्स किसी को आदेश देना. ओके, सो ए सेंटेंसेस दैट एक्सप्रेसेस ए कमांड, रिक्वेस्ट और एडवाइस इज कॉल्ड ए इंपरेटिव सेंटेंसेस. मीन्स वह वाक्य जिसमें कोई आदेश दे रहा हो, कोई प्रार्थना कर रहा हो, आपको सलाह दे रहा हो, तो उन वाक्यों को हम क्या कहते हैं, इंपरेटिव सेंटेंसेस. ओके, फॉर एग्जाम्पल ओबे द ट्रैफिक रूल्स, आपको यातायात के नियमों का पालन करना चाहिए. सो यहाँ पर क्या दी जा रही है, एक सलाह दी जा रही है. सो एडवाइस आई हैव रिटन, इट इज़ अ इंपरेटिव सेंटेंस. नेक्स्ट, प्लीज़ हेल्प मी, इट इज़ अ रिक्वेस्ट. ओके, प्लीज़ हेल्प मी, ये क्या है, एक रिक्वेस्ट है, तो यहाँ पे मैंने रिक्वेस्ट लिख दिया, लेकिन ये एक इम्परेटिव ही, इम्परेटिव सेंटेंसेस ही है. नेक्स्ट, फोर्थ इज एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस. अ सेंटेंस दैट एक्सप्रेस अ सडन फीलिंग इज कॉल्ड अ एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस. इट एंड्स विद एन एक्सक्लेमेशन मार्क. एक वाक्य जिसमें अचानक से कोई जो अनुभव होता है हमें, अचानक से कोई भावना आती है, अनुभव होता है हमें अचानक से, उसे हम कहते हैं एक्सक्लेमेटरी. यानी उस वाक्य में कुछ अचानक से हमारे सामने जो भावनाएँ प्रकट होती है, अचानक से भावनाएँ प्रकट होती है, उसकी वजह से हम क्या करते हैं, उसमें एक्सक्लेमेशन मार्क का यूज, जैसे कि कमियो. ओके, वाओ, ये जो चीज़ें होती है, ऐसे जो शब्द होते हैं वो एक शब्द हो गया, लेकिन शब्द के साथ हम क्या करते हैं, वहाँ पे और भी कुछ शब्द जोड़ते हैं तो एक वाक्य बनता है. तो उसके तुरंत कंप्लीट होने के बाद हम क्या करेंगे, एक्सक्लेमेशन मार्क का यूज़ करेंगे. नाउ व्हाट यू हैव टू डू, यू वॉट एवर आई हैव एक्सप्लेन यू अबाउट द सेंटेंसेस, जो भी मैंने सेंटेंसेस का टॉपिक अभी आपको यहाँ पे एक्सप्लेन किया है, आपको ये सब कुछ आपके फेयर नोटबुक में लिखना ही है. ओके, लेट्स ट्राई 4 तो आप अपनी नोटबुक में करोगे ही, लेट्स ट्राई 5 तो टेक्स्ट बुक में करना है. जिनके पास नोटबुक टेक्स्ट बुक नहीं है उनको नोटबुक में करना है, लेकिन आपको उसके साथ साथ ये जो भी मैंने एक्सप्लेन किया है अभी, ये भी आपको अपनी फ्रेंड नोटबुक में लिखना ही है सभी को. नाउ यू कैन सी द एग्जांपल हियर, व्हाट अ गुड पिक्चर इट इज. वाह, कितनी अच्छी चित्र है ये, पिक्चर है, फोटो हो या कुछ भी हो, लेकिन अचानक से निकला हुआ शब्द आपने जो अनुभव किया उसको कंप्लीट होने के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क का यूज़ किया गया. हुर्रा, वी हैव वोन द वोच, यहाँ पे वैन हमने मैच वोन किया, मतलब जीत गए, तो अचानक से निकले हुए शब्द के बाद हमने यहाँ पे एक्सक्लेमेशन का यूज़ किया, तो हम इसे एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस कहेंगे. आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस. नाउ लेट्स सी द लेट्स ट्राई 6. इस ईयर लेट्स ट्राई 6. नाउ स्टूडेंट्स, चेंज द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स इज सेंटेंस इन टू नेगेटिव एंड राइट दैम इन योर नोटबुक. स्टेटमेंट्स मीन्स असर्टिव सेंटेंस. ओके, हमें क्या करना है, आपको दिए हुए इन वाक्यों को नकारात्मक वाक्यों में, मीन्स नेगेटिव सेंटेंसेस में बदल के लिखना है एंड राइट दैम इन योर नोटबुक. और किस में लिखना है, आपको अपनी नोटबुक में. ओके, डोंट नो नीड टू राइट इन योर टेक्स्ट बुक. आपको क्या नहीं करना है, टेक्स्ट बुक में नहीं लिखना है, नोटबुक में लिखना है. आई एम फिलिंग इन द टेक्स्ट बुक इट्सेल्फ, लेकिन आपको अपनी नोटबुक में फिल करना है. ओके, use contractions wherever possible while writing negative sentences. So now let's start now.
आई एम गोइंग टू स्कूल. अभी से हमें नेगेटिव सेंटेंस में बना के लिखना था. देर इज नो सफिशियंट स्पेस सो वी हैव टू राइट इन योर फेन नोटबुक. सो आई एम गोइंग टू स्कूल. आई विल राइट हियर आई एम नॉट गोइंग टू स्कूल. इन दीज वी हैव टू राइट, बट यू हैव टू राइट इन योर फेन नोटबुक. बी, यू आर इन दिस टीम. आंसर विल बी you aren't, you are not in this team, in this team. At the end of the sentence full stop and the first letter will be capital. Next is I like to read story books. I don't like to read story books, full stop. Next, I am taller than you. I am not taller than you. Next is he jumps on the bed. He doesn't jump on the bed. She is sitting in the car. She isn't sitting in the car. Full stop. It is pure gold. It is not a pure gold. Full stop. They went down the stairs. They did not. Instead of went, we have to convert here. So they have the, wherever possible, we can use the contraction. They didn't go down the stairs. बिकॉज स्टूडेंट्स जहाँ पे पास्ट वर्ड आ जाता है अगर हम उसमें नेगेटिव सेंटेंस बना के लिख रहे हैं, इफ़ यू आर राइटिंग दैट सेंटेंस इन ए सॉरी इफ वी आर कन्वर्टिंग दिस सेंटेंस इन ए नेगेटिव फॉर्म देन वॉट विल बी देयर. जो पास्ट वर्ड था, जो वेंट यहाँ पे पास्ट टेंस के रूप में था, हमें इसे प्रेजेंट फॉर्म में मीन्स जो वर्ड होता है वेंट का गो है ना, उसी में लिख के हमें यहाँ पे लिखना होता है. सो दे डिड नॉट गो. यहाँ पे हम डिड का यूज़ कर रहे हैं. डिड नॉट गो डाउन द डिड का यूज़ कर रहे हैं. वहाँ पे क्या करना है हमें, पास्ट फॉर्म के वर्ब को प्रेजेंट फॉर्म में बदल के लिखना होता है. ओके, वी शुड नॉट चेंज द वर्ब. आई होप स्टूडेंट्स यू हैव अंडरस्टूड दिस. नाउ लेट्स ट्राई 7. सी ए स्टूडेंट्स, चेंज द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स इन टू अफर्मेटिव. अफर्मेटिव का मतलब होता है पॉजिटिव, जो मैंने आपको बताया था, लेकिन मैंने आपको बस इतना आसान नहीं बताया कि पॉजिटिव मीन सकारात्मक वाक्य जो होते हैं उन्हें अफर्मेटिव सेंटेंस भी कहा जाता है. एंड राइट डाउन देम इन योर नोटबुक. और किस में लिखना है, नोटबुक में लिखना है. सो द फर्स्ट क्वेश्चन इज आई डोंट लाइक स्वीट्स. सो वी हैव टू कन्वर्ट दिस इन नाउ इन ए पॉजिटिव फॉर्म. इसे किस में बदलना है हमें, सकारात्मक वाक्य में लिखकर बदलना है. सो वी दिस ऑल्सो लेट्स ट्राई 7 ऑल्सो वी हैव टू राइट इन अवर नोटबुक. सो आई डोंट लाइक स्वीट्स. आई लाइक स्वीट्स. आई डोंट वॉन्ट टू वॉच दिस मूवी. आई वॉन्ट टू वॉच the movie, full stop. Next is it is raining, full stop. There is no picture on the wall. There is picture on the wall, full stop. I am. Instead of was, we will write here am. I am going to
Shout. I don't have time to go to the market. I have time to go to market. Full stop. Next, my brother is well. Okay. Next question is, I am afraid of you. Okay, students, in these way you have to write the sentences into affirmative sentence or positive sentences. So write every whole thing in your FAIN notebook. Okay, have a nice day.